हेलो गाइस, देख सकते हैं मेरा गाड़ी का रेगुलेटर खुला है। हमारा गाड़ी का काम कर रहे हैं, मिस्त्री भाई आए हुए हैं। देख सकते हैं किस तरह से खोला जाता है। देख रहे हैं मिस्त्री भाई पेचकस लगा कर खोल रहे हैं उसको साफ़ करने के लिए। उसमें प्रेशर मार के साफ़ किया जाता है। यह देखिए हमारा गाड़ी का जब खुला है तो किस तरह से दिखने में लग रहा है, अजीब सा दिख रहा है ना। 2 दिन से बैठे हैं गाइस, बैठ बैठ के पैसा खा रहे हैं अपना।